الله رب العالمين والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جہاں ان گنت اسباق اور ہمارے لیے رہنمائی تمام ہی صحابہ اکرام اہل بیت اطہار کے افراد میں ہے لیکن یہ مہینہ کیونکہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نسبت رکھتا ہے تو اس سے ہم کچھ سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں سے ایک سبق یہ ہے کہ کئی لوگوں کی یہ خواہش اور تمنا اپنی جگہ میں اچھی ہوتی ہے کہ ہم اچھے زمانے میں پیدا ہوتے ہیں, ہم خیر القرون. خیر القرون کون سا زمانہ ہے؟ وہ نبی علیہ السلام کا زمانہ ہے, صحابہ اکرام کا زمانہ, تابعین کا زمانہ. تو ان کی یہ خواہش اور تمنا یہ ہوتی ہے کہ ہم بھی اس زمانے میں ہوتے, یا مثال کے طور پر اس کے بعد بھی لے لیں. سیدنا عبد القادر جیلانی, سیدنا جنید بغدادی, امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ, یا کسی ولی کے دور میں ان کے ہونے کا ایک ارادہ, ایک خواہش, ایک تمنا ہوتی ہے. لیکن سب سے بڑا زمانہ تو وہی ہے جس کو نبی علیہ السلام نے فرمایا, خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, کہ سب سے بہتر زمانہ میرا زمانہ ہے, پھر اس کے ساتھ جو ملا ہوا ہے, پھر اس کے ساتھ جو ملا ہوا. تو آج بھی کئی لوگ کہ ہم تو 14ویں صدی میں پیدا ہو گئے, کاش ہم بھی اس وقت ہوتے. تو پہلی چیز یہ بندے کو جان لینی چاہیے کہ اللہ جل مجدہ کو پتا ہے آپ کے لیے بہتر کب پیدا ہونا ہے, یا آپ کو پتا ہے. کیونکہ پیدائش کا فیصلہ, روح بھیجنے کا فیصلہ وہ اللہ پاک کا ہوتا ہے. وہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ بھائی کوئی شہد کی مکھیوں کی طرح کوئی جنگل منگل ہے, وہاں سے جو چاہا اٹھ کے آ گیا. وہاں علم الہی اور حکمت الہی اور قدرت الہی اور اللہ پاک کی جتنی بھی صفات ہیں ان کے تناظر میں کوئی روح اس دنیا میں آتی ہے. تو اس کے لیے اگر وہ اللہ پاک بھیجتا ہے روح کو, کہ اس کے لیے اگر وہ صحیح رد عمل اختیار کرے تو یہی زمانہ سب سے بہتر زمانہ ہوتا ہے. اور اگر وہ اس قابل نہیں یا اس کا درست رد عمل نہیں تو اس کو چاہے جس زمانے میں بھیج دے, وہ زیادہ پھر نقصان, یہ نہیں کہ فائدہ نہیں اٹھائے گی, بہت زیادہ نقصان اٹھائے گی. تو ہمیں یہ ہمارے سامنے ہے, یہ سبق ملتا ہے بڑی آسانی سے سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی زندگی سے, کہ یزید کو سیدہ امام حسین کا زمانہ ملا, صحابہ اکرام کا زمانہ ملا, اور اس سے بہتر ہستیاں اس کے بعد نہیں آئیں. اسی طرح اس وقت کے جو لوگ تھے ان کو بھی یہ نبی علیہ السلام کے صحابہ اور اہل بیت امام حسین رضی اللہ عنہ موجود تھے مدینہ شریف میں, وہ جا کے سیکھ بھی سکتے تھے, سب کچھ کر سکتے تھے. اسی طرح جو عراق والے نہیں, کوفہ والے نہیں, شام والے, جتنے بھی اور بھی مختلف ممالک اور صوبے تھے, مصر ہے, یمن ہے, الجزائر ہے, سارے لوگوں کو یہ موقع حاصل تھا. ہاں, کوفہ والوں کو بھی حاصل تھا, عراق والوں کو بھی, بلکہ ان کی زیادہ خواہش ہے, جیسے ان سے پتہ چلتا ہے ان کی خطوط سے کہ بھائی ہم
जो है फ़ायदा उठाएं। लेकिन वो अगर बंदे की क्या सबक मिला कि अगर तज़किया नहीं हुआ हुआ तो वो बंदा बहुत ज़्यादा नुकसान उठाएगा, चाहे किसी बुज़ुर्ग हस्ती की ज़िंदगी में हो जाएगा। अब ज़ाहिर है सैयदना अमीरे माविया रदियल्लाहु अन्हु ने कितना वक्त गुजारा और यजीद ने उनका ज़माना भी पाया, फिर वो इमाम हुसैन के साथ भी रहा काफ़ी अर्सा, खुद इकट्ठे मुख्तलिफ जिहादों में, मुख्तलिफ दावत के और दीनी दावत के वफूद में और जिहादों में वो शामिल रहे। लेकिन अगर बंदे ने मकसद ज़िंदगी ठीक नहीं बनाया, जो असल मकसूद है उस, और अपना तज़किया नहीं किया, तो वो चाहे इमाम हुसैन के ज़माने में हो, चाहे किसी वली के ज़माने में होगा, अगर उसने ये इरादा ये ठीक नहीं करना कि मैं अपना तज़किया करे या फिर उनसे कराए, तो वो बंदा बहुत बड़ा नुकसान उठाएगा। और वो उठाया जो है यानी यजीद और उसके हवारियों और उस वक़्त के समझ लें उलमा, उस वक़्त के बहुत सारे पीरों ने वो नहीं वो कर बैठ सके, वो साथ ना दे सके और अपना भला ना कर सके। किसी का भला तो क्या करना, अपना भी भला, अपने भी नफ्स की खैर खाही ना कर सके। और अगर बंदे ने मकसद ज़िंदगी दुरुस्त कर लिया और अपना तस्क किया और खुदा की तरफ सफ़र शुरू कर लिया, तो चाहे वो दज्जाल के ज़माने में भी हो तो बहुत कामयाब हो जाएगा, बहुत ऊंचा मकाम उसको मिलेगा। क्योंकि जो जो बंदा फितने के दौर में जाता है उसके दर्जे बुलंद होना शुरू हो जाते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने मिसाल दी, फरमाया कोई अच्छे वक्तों में पैदा हो और एक बंदा आखिरी ज़माने में पैदा हो, तो वो जो पहले वक्तों वाले लोग हैं उनमें से 50 लोगों का भी अमल अगर उसके मुकाबले में रखा जाए तो उसका अमल फिर भी भारी रहता है, उसकी नमाज, उसका रोज़ा, यानी वो जब फितने के दौर में कदर व कीमत बढ़ जाती है अगर बंदा जो है वो यानी कायम व दायम रहे। तो इसलिए हमारे लिए ये सबक बनता है, एक तो हम ये इस पर मुतमईन हों कि अल्लाह पाक ने जिस ज़माने में जिस वक़्त में हमें भेजा यही सबसे बेहतरीन वक्त है हमारे लिए। दूसरा ये कि हमने बेहतरीन अमल करना है, इसमें बेहतरीन रद्द अमल का इजहार करना है कि जो हालात वाकयात हमें इधर उधर से पेश आएँ जिनसे हम गुज़र रहे हैं, हमने देखना है कि हमारा रब हमसे क्या चाहता है और पर उस पर अमल कर देना। हम जो है छोटी यजीद को तो इधर तो कहते हैं आप देख लें सियासी पार्टियाँ तो वो आपस में लड़ रही हैं, मजहबी पार्टियाँ तो वो लड़ रही हैं, ये तरीके पर मुतल्लिक आप देखते रहते हैं, ये किसी का इख्तलाफ हो गया, खाने पे हो गया, फलां पे हो गया, तो ये सारी यजीदी सिफात ही हैं, उनको आओ क्या कहें जब अब हम खुद वो काम ही कर रहे हैं जो वो मतलब उनकी तो चलो समझ आती है, हुकूमतों का मसला था, बादशाहतों का, हमारे पास भी कुछ नहीं, और रोला और खप और हसद और बोगद उस तरह के गोया कोई बड़ी बड़ी बादशाहतों का मुकाबला हो रहा है, खाने को शह नहीं, चलने हमसे 5-10 मील नहीं होता, मतलब यानी हाल हमारा ये, और मतलब है कि यानी बहर जो है दुश्मनी मखलूक से भी, खुदा से भी, और जिससे लगानी थी उससे दोस्ती की हुई है, यानी शैतान और शैतानी फौजें। तो इसलिए ये भी हमारे लिए गौर व फिक्र का मुकाम है, एक तो इस पे खुश मुतमईन होना कि हम जिस ज़माने में पैदा हुए हैं हमारे लिए इसी ज़माने में ही पैदा होना बेहतर था, अब हमने जो काम और जो अमल और जो रद्द अमल करना है वो सीख लें तो यही हमारे लिए
बहुत बड़ा एक यानी जरिया बन सकता है सआदत हासिल करने का। अल्लाह क्यों, याद रखें ज़माने बदलते रहे, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में भी बताया, लेकिन अल्लाह जल्ल मजदुहु तो वही है अब भी, आज के दिन भी वही है। कुल्ला यौमिन हुआ फी शान, जो नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में अल्लाह रब्बुल आलमीन था, जो आदम अलैहिस्सलाम, उसकी वही सिफात वही कुदरतें वो आज भी हैं, तो उससे तअल्लुक पैदा किया जा सकता है अपने दर्जे में। तो वो बंदा सीखे, उसी का नाम तज़किया है, उसी का नाम एहसान है, उसी का नाम इस्लाह है। लेकिन हमारा मसला ये है कि पाँच पाँच साल, छः छः साल, दस दस साल वो कूफा वालों की तरह एक पीर मुर्शद रानमा बनाया, उसके पीछे भी नहीं चल रहे। ये मैं आपके लोगों की बात कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग हैं वो बैत किए हुए हैं, कोई कहते हैं बैत करनी है, लेकिन वो एक फ़ीसद भी उसमें वो चल कोई नहीं रहे। वो जो उसका तकाजा है वो कूफा वालों ने बैत तो कर ली इमाम हुसैन की, जिस तरह आप लोग कहते हैं कि हमने बैत कर ली है या करना है। मैं कुछ कहता हूँ आप लोग कुछ कर रहे हैं, मैं कुछ चाहता हूँ आप लोग कुछ कर रहे हैं, उल्टा बाज़ मरतबा जो राय देते हैं उसी के ख़िलाफ़ चलना शुरू हो जाते हैं। ये बस वही तरीका है, वही जहन है जो वहाँ उस वक्त के लोगों का था। तो उनका तो रोना रोए, वो तो अपना हिसाब खुद देंगे, गुजर गए इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कामयाब हो गए हमेशा के लिए, वो लोग नाकाम हो गए। अब आपको सोचना है, चार चार पाँच साल बाद कहते हैं बैत के बाद, अरे अब समझ आई हजरत साहब हमसे ना बड़ी गलती हुई, आपकी बात सुननी चाहिए, इसी तरह ज़िंदगी गुजरगी। यही वो लोग उनके साथ भी बैत करके, जब उन्होंने जो उनकी मुतालबा था, जो उनका भाई तकाजा क्या, उन्होंने हुसैन के नाम के कोई पाँव थोड़े दबाने थे, मतलब यानी खिदमत वो इस तरह ले रहे थे उनसे, उनको यही था कि भाई अपने ये भी आखिरत अपने कामयाब हो जाए। लेकिन उनका कोई आपस में कोई लालच में आ गया, कोई खौफ में आ गया, कोई चीज़ों में आ गया, बस ऐसे ही समझे। हम उस वक्त होते तो उन्हीं लोगों में होते, नारे हमारे उधर हैं और मतलब कि बातें जो हैं वो और हैं, और अमल किरदार ही इस तरह। ये लामा साहब कल बात हम वहाँ कर रहे थे कि किरदार जो है वो हमारे यजीद का है, नारे हमारे हुसैन के हैं, ज़ुबानी कलामियाँ। अभी आपको बता रहा हूँ, मिसालें बता रहा हूँ, घर घर में वही हसद बोगज चीज़ें, मतलब दस बंदू का एक ख़ानदान है, वही आपस में नहीं चल रहा। सौ घरों का, 500 घरों का एक गांव है, उसमें ऐसे वो एक दूसरे की मुखालफत कर रहे हैं, ग्रुप या जो भी हैं, कि जैसे कोई पता नहीं कैसे कितने कितने बड़े जहान हैं जिन पे ये बादशाहत कर रहे हैं, और इनका जो है वो काम छोटी है। तो ये वही जहनी वो चीज़ें वो अब तक आ रही हैं, यानी वो बंदे बदलते रहेंगे, किरदार वही रहता है। यजीद का किरदार भी कोई अदा कर रहा है, हुसैन का भी किरदार कोई अदा कर रहा है, और कूफा वालों का किरदार भी अदा हो रहा है। बस आप ख्याल करें कि आप किस कैंप में और किस ग्रुप के साथ जो है वो शामिल है, और अगर समझते हैं मैं गलत में हूँ तो बदल लें, अगर समझते हैं मैं ठीक नहीं तो ठीक होना शुरू कर दें। ठीक बंदा रहनुमाई से ही होता है, अपने इलम से और अमल से सिर्फ एक हद तक उसको वो दुरुस्तगी होती है, उसके बाद फिर उसको रहनुमा की ज़रूरत होती है। अगर ऐसी बात होती तो अल्लाह पाक नबी ना भेजता, भाई बंदे हैं खुद सोचेंगे ठीक हो जाएंगे, एक दफ़ा हदायत भेज दी। लेकिन ये अल्लाह पाक के इल्म में है कि ये बंदों को रहनुमाई की ये ज़रूरत रहती है, और बेशक अम्बिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला बंद हो गया, लेकिन उनके वारिसीन वो क्या मता करते। अब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला कौन थे, वो नबी अलैहिस्सलामी के नुमाइंदे, नबी नहीं है लेकिन नुमाइंदे उनके हैं ज़ाहरी तौर पर, इस तरह वो हुसैन है, बातनी तौर पर वो नबी अलैहिस्सलाम की नुमाइंदगी करते हैं। इसी तरह जो है क़यामत तक इमाम महदी के आने तक वो ऐसा ही होगा। हर वली रूहानी तौर पर अगर सही वली है
तो वह हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ही नुमाइंदा होता है, उन्हीं के यानी तरीके पे होता है। ईमान उसका वहीं से होता है, फैज़ उसका वहीं से आ रहा होता है, बातिन उसका उसी यानी नूर से मुनव्वर होता है। तो ये चीज़ें तो बंदे को गौर करना चाहिए। और इसी तरह ज़ुल्मतें, शैतान का जो किरदार है, ज़ुल्मत है, वो भी जारी रहती है। तो जो बंदा उसके ख़िलाफ़ यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम और दीन और इसके औलिया के ख़िलाफ़, वो भी फिर उसके भी वारिस होते हैं, शैतान के भी वारिस। तो ये बंदे को बड़ी फ़िक्र वाली बात है। कहीं बंदा ये ना हो कि पता चले शैतान की विरासत इसमें चल रही है, उसकी ज़ुल्मत इसके ज़रिए दूसरों से जा रही है। और उसकी ज़ुल्मत क्या है, बड़ा आसान है पता करना। अगर आप में कोई गुनाह पाया जाता है तो वो शैतान का फैज़ और उसके नहूसत आप में मौजूद है, बात ख़त्म। कोई ऐसी कोई लंबी चौड़ी यानी ये नहीं पता नहीं जी पता मैं कहाँ हूँ वो ये वो। अगर हसद, बुग़्ज़, कीना, शहवात, ये चीज़ें बुराई की तरफ जो है बुरी हैं, वो सिफात, वो सोचें, वो आमाल यानी जिस्म के, तो सीधी सीधी बात है कि वो वहीं क्या वो असर आ रहा है। अल्लाह जल्ला मजदूर मुझे भी आपको तौफीक अता फरमाए समझने की, इससे पहले कि हमारा भी वक्त पूरा हो जाए तो फिर बड़ा ही मुश्किल वक्त जो है वो आने वाला है। कोई बात पूछनी है तो पूछ लें, वरना जो है इंशाल्लाह। جزاك الله سبحانك اللهم وبحمدك।